फाइनली झरने के पास पहुंच चुके हैं हम। अभी तक की लाइट है 50 मीटर है। चलो भाई नीचे मेरा फोटो खींच यार अच्छा था। अमन सब आ रहे हो, वीडियो बन रहा है, फोटो की ज़रूरत ही नहीं है। इधर देख पंकज। फाइनली we reached after long trek of 500 kilometers. इधर देखो। चारों ओर घना जंगल, जंगल के बीचों बीच। जैसे मानो सुबह हो रही हो, शाम के 7 बजे थे यहाँ पर यहाँ पर दिन निकला था। इतनी लाइट रोशनी अंधेरा तो नहीं कर सकती। जिंदगी का इतनी पर इतना एसी, इतना लो